हेलो एवरीवन। कैसे हो आप सब लोग? अच्छे ही होंगे। और मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। आज ना मैं एक रिक्वेस्टेड वीडियो बनाने वाली हूँ। आप लोगों को बहुत हंसी आएगी और मुझे भी बहुत हंसी आ रही है। फिर भी मैं चाहती हूँ कि बनाऊँ। देखते हैं आप लोगों को कैसा लगता है। शायद अच्छा लगेगा। और अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी करना। और देखो इसे, मैं आज इससे ही एक वीडियो बनाने वाली हूँ झाड़ू को लेकर। और स्नीजिंग स्नीजिंग का है वो, जो जो छींक होती है ना, स्नीजिंग, उसी का। और झाड़ू से आज मैं छींकूंगी। और देखते हैं मैं कितना छींक सकती हूँ। बहुत लोग तो छींकते हैं, बहुत, दो तीन चार पाँच, और मैं कितना छींक सकती हूँ देखते हैं। इसको लेकर आप लोगों को हंसी भी आ रही होगी, क्योंकि एक झाड़ू को लेकर एक मीटिंग हो रही है। ये तो हंसी की बात ही है। फिर भी चलो, अब हम ट्राई करते हैं कैसे छींक आती है। मैंने देखो एक झाड़ू का एक टुकड़ा तोड़ लिया, दिखाई दे रहा है ना। उसे मैं छींक के लिए यूज करूँगी। एक, दो, तीन, पाँच, छ, छ, सात, आठ, नौ, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18, 18, 19, इतना ही था। रहने देते हैं। 24 हो गया और नहीं चिंग पाऊंगी, बहुत हो जाएगा। और भी 20-30 चिंग लूंगी, लेकिन और नहीं चिंगूंगी, तबीयत खराब हो जाएगी। देखो सबसे ज्यादा मैंने छींक लिया, सबने थोड़ा थोड़ा 3, 4, 5, 6 होते तो ज्यादा हो जाएगा। देखो 24 मैंने छींक लिया। मैंने ट्राई किया था होगा या नहीं, लेकिन हो गया। ये तो बच्चे के लिए नहीं है, बच्चे लोग तो ये बिल्कुल में मत करो, खराब है। ये चैलेंज था इसलिए मैंने कर लिया। आप लोग अच्छा लगेगा तो मुझसे कमेंट करके बताना, और मेरे वीडियो को लाइक करना, और फ्रेंड्स रिलेटिव के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।